Okay, चलो अगेन वी विल स्टार्ट. सो द नेक्स्ट द लास्ट पार्ट ऑफ दिस टॉपिक दैट इज टू अंडरस्टैंड द एंटायर न्यूक्लियस. वी हैव स्टार्टेड न्यूक्लियस एंड स्टडी ऑफ न्यूक्लियस इन द मॉर्निंग. वी विल कंटिन्यू द सेम नाउ. राइट नाउ द न्यूक्लियर एनवलप एज वी हैव डिस्कस्ड अर्लियर ऑल्सो दैट द न्यूक्लियस कंटेन्स द न्यूक्लियर एनवलप. उसके बाद आता है जेनेटिक मटेरियल विच इज प्रेजेंट इन साइड एंड देन सॉरी न्यूक्लियोलस. ये जो डार्क कलर का दिख रहा है न्यूक्लियोलस. और उसके बाद आता है क्रोमेटिन फाइबर्स. नाउ व्हेन इट कम्स टू द न्यूक्लियर एनवलप देयर आर टू लेयर. सो इट्स अ बायलेयर स्ट्रक्चर. सो आउटर मेम्ब्रेन एज वेल एज द इनर मेम्ब्रेन. सो दिस इज हाउ द मेम्ब्रेन विल बी सीन. एंड बिटवीन द टू मेम्ब्रेन अगेन देयर विल बी स्पेस एंड दैट स्पेस इज नोन एज पेरी न्यूक्लियर स्पेस. पेरी मतलब अराउंड, न्यूक्लियर मतलब न्यूक्लियस. सो इट्स अ स्पेस विच इज प्रेजेंट अराउंड द न्यूक्लियस. सो वी कॉल दैट एज पेरी न्यूक्लियर स्पेस. ओके बेसिक सिंपल अंडरस्टैंडिंग. वी हैव आउटर मेम्ब्रेन हियर, वी हैव इनर मेम्ब्रेन हियर. बोथ द मेम्ब्रेन्स विल हैव अ स्पेस. सो द स्पेस विच इज प्रेजेंट हियर इज नोन एज द पेरी न्यूक्लियर स्पेस. ठीक है तो ये टिपिकल मेम्ब्रेन का बेसिक स्ट्रक्चर. नेक्स्ट as you can see that nuclear membrane will have many minute openings. so it will comprise of jaise do membranes aate hain. the nuclear membrane will have nuclear envelope will have the membrane that is known as the outer membrane as well as the inner membrane. kaun aaya hai? lohita. lohita ka aagaman hua hai. lohita ko diya jata hai mic ka option. thank you. Okay, so there will be a nuclear envelope which will have which will be made up of nuclear membrane, that is outer membrane and inner membrane. Then we are going to have a space, so that is known as the perinuclear space. So somewhere here we are going to have the space. And as I said that the nuclear membrane is going to have many small pores, so they are naturally known as the nuclear pores. ठीक है तो यहाँ पे दिया हुआ है nuclear pore complex. Okay, yes, there will be a fluid, Deepika. So perinuclear membrane may be a space may be fluid rahega. So that the friction between the membranes will be prevented. Okay, so that is the only purpose and function of that particular fluid. Ye ek important structure rahega, nuclear pore or complex. Why? Because nuclear membrane is not permeable, meaning it is not like cell membrane. That it will allow certain substances to enter in and exit out. And that is why if any substance has to enter inside the nucleus or exit out from the nucleus, the substance is going to use this part, that is nuclear pore complex. Lohita ko kya ho gaya? Lohita kya hua? Lohita, tune haath upar kiya. Gayab ho gayi. Anyway, so this is how the nuclear membrane will be seen. Okay, so there will be inside. अभी अंदर का lining है. जैसे हम लोगों ने cell membrane को अंदर से एक fibrous network देखा था, fiber का network देखा था, वैसा ही nuclear membrane के अंदर से एक fibrous lamina रहेगा, which is made up of fibrous connective tissue, which is present here at the inner membrane. इधर रहेगा. पूरा ऐसे जाली की तरह रहता है. So we call that as nuclear fibrous lamina, which is made up of which will be made up of the fibrous connective tissue. Okay, so it is made up of fibrous connective tissue. ठीक है, एक line diagram इसका कहीं तो भी निकाल के रखो, it will help you. और proper heading देके रखो. जैसे for example we have outer membrane, ठीक है, then we have inner membrane, और दो membrane के बीच में space है, तो उसको नाम दिया perinuclear space. Then we are going to have nuclear pore complex. Okay, and in inner membrane, the inner lining of the inner membrane has nuclear lamina, which is made up of fibrous connective tissue. जैसे हमारी दीवार होती है, दीवार के ऊपर हम लोग पेंट लगाते हैं ना, तो वैसा ही रहता है. So it is exactly the way I have told you right now. Just draw this diagram for your reference. लास्ट स्लाइड दिखाओ ना. जोया को चाहिए लास्ट स्लाइड. कौन सा लास्ट स्लाइड रे? ये इसमें क्या है? यस सर, यही यही ना. यस
Done? Yes, sir. चलो ड्रॉ कर लो फटाफट. Done. न्यूक्लियर लैमिना अंदर की तरफ रहेगा. अभी इसमें डायग्राम में दिख नहीं रहा है, लेकिन ये लाइन मैंने निकाला हुआ है ना. जैसे मैंने बताया कि दीवार रहती है घर में, ठीक है, दिया वॉल रहती है, वॉल के ऊपर हम लोग पेंट लगाते हैं, तो वो पेंट मतलब ये सेल न्यूक्लियस का, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन का न्यूक्लियर लैमिना है, ऐसा समझ लिया. ठीक है, न्यूक्लियर लैमिना इज द लाइनिंग ऑफ पेरी न्यूक्लियर. नो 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 भक्ति, ये अंदर है ना, पेरी न्यूक्लियर स्पेस तो ये बीच में है, ये दिस इज इनसाइड ऑफ द न्यूक्लियस, दिस इज आउटसाइड ऑफ द न्यूक्लियस. इसलिए मैंने दीवार का एग्जाम्पल दे रहा हूं ना, दीवार घर के अंदर का पार्ट. वॉल के दो रीजन रहेंगे ना, इनसाइड घर जो वॉल का एक फेस रहेगा, घर के अंदर जो वॉल का एक फेस रहेगा बाहर, तो ये वॉल का बाहर का फेसिंग है, ये वॉल का अंदर का फेसिंग है, आपका घर है तो यहाँ पे पेंट लगा हुआ है दीवार पे, तो दैट इज न्यूक्लियर लैमिना. प्रज्ञा विच चैप्टर इज गोइंग ऑन, प्रज्ञा इज आस्किंग मी सर विच चैप्टर इज गोइंग ऑन, इट इज सेल द यूनिट ऑफ लाइफ. चलो गुड, तो ये हो गया हमारा न्यूक्लियर एनवलप का एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग. नाउ देयर आर टू मेंबर्स विच वी कैन सी. अब ये क्या हो गया, एक मिनट. हाँ, okay, so nuclear membrane will be surrounded by two membranes. Okay, so the entire rather nucleus is surrounded by the two membranes. The thickness of this membrane is 7 to 8 nanometers. So that is the thickness. So the outer nuclear membrane communicates with the endoplasmic reticulum at several points. Jaisa maine bataya tha that endoplasmic reticulum starts from the nuclear membrane, ends with the plasma membrane. तो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन में कैसे चालू होता है, सो इट बेसिकली कंटिन्यूज विद द आउटर मेम्ब्रेन, आउटर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन. सो इट स्टार्ट्स फ्रॉम द आउटर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन आउटसाइड एंड ऑन द इनर साइड, दैट इनर साइड एसोसिएटेड विद द डेंस मटेरियल नोन एज द फाइब्रस लैमिना. तो बाहर से एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम कंटिन्यू होगा और अंदर से फाइब्रस लैमिना रहेगा. ठीक है, जैसे अगर आप एक डायग्राम था पीछे, तो उसमें वो डायग्राम में क्लियरली दिख रहा था कि हाउ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम इज कनेक्टेड. फॉर एग्जांपल अगर ये आउटर मेम्ब्रेन है, तो ऐसा यहाँ पे एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम इस तरीके से कनेक्ट होना चालू हो जाएगा लाइक दिस. ठीक है, इस तरीके से ये पूरा ऐसा एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम कनेक्टेड रहेगा. सो दिस इज हाउ द आउटर मेम्ब्रेन विल बी सेम. इनर मेम्ब्रेन अगर आप देखोगे, तो इनर मेम्ब्रेन इज समथिंग लाइक दिस. ओके, ये ऐसा रहेगा और ये मेम्ब्रेन के बीच में यहाँ पे रहेंगे पोर्स, तो इधर ऐसे पोर्स आएंगे. सो ये इनर मेम्ब्रेन का अंदर का जो लाइनिंग रहेगा, दैट इज नोन एज, दैट इज कॉल्ड एज फाइब्रस लैमिना. तो ऐसा ये टिपिकल न्यूक्लियर मेम्ब्रेन का स्ट्रक्चर. समझ में आ रहा है, यस और नो? हेलो, हाँ चलो लिखो ये फटाफट. Done? No, sir. 1 minute. Yes. I'm giving you 1 minute. Finished.
झलका बायो सर। बाकी के लोग भक्ति भक्ति का हो गया, भटकी का हो गया। चलो नेक्स्ट। सो सी हाउ यू कैन सी द एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम हियर। कैन यू सी द फाइब्रस लैमिना, दिख रहा है आपको जाली, दिख रहा है जाली। सो दैट इज द फाइब्रस लैमिना, दिस इज अ पेरी न्यूक्लियर स्पेस, और ये पेरी न्यूक्लियर स्पेस के यहाँ पे नाउ दिस बेसिकली बिकम्स अ ट्राइलेयर्ड मेम्ब्रेन बिकॉज ऑफ द लैमिना। लैमिना की वजह से ट्राइलेयर्ड मेम्ब्रेन बन जाता है। कैसे? आउटर मेम्ब्रेन, इनर मेम्ब्रेन एंड फाइब्रस लैमिना, तो ये तीनों मिलकर एक ट्राइलेयर्ड मेम्ब्रेन बन जाता है एंड इट कम्युनिकेट्स विद एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम टू आउटसाइड। ये बाहर इस तरीके से ये वाला एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम चालू हो गया एंड देन इट विल ऑलवेज कम्युनिकेट थ्रू द न्यूक्लियर पोर। सो न्यूक्लियर पोर से ही ये कम्युनिकेट करेगा विद द एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। तो ये एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है, ओके। एंड ऑफ कोर्स फाइब्रस लैमिना फ्रॉम इनसाइड, तो अंदर से पूरा फाइब्रस लैमिना। अभी डायग्राम में समझ में आ रहा है कैसा स्ट्रक्चर रहेगा न्यूक्लियर मेम्ब्रेन का? यस और नो? यस यस सर। व्हाइट कलर का आपको दिख रहा है ना, दैट इज फाइब्रस लैमिना। तो वो क्या करता है, जाली की तरह है। जैसे आपने कभी देखा होगा ट्रैवल करते तो ऐसे पत्थरों पे जालियां लगी होती है, सो दैट यू नो लैंडस्लाइड विल नॉट टेक प्लेस और व्हाटएवर, तो प्रोटेक्शन का काम कर रहा है। वैसा ही ये काम कर रहा है, सेम वे इट इज हेल्पिंग इन प्रोटेक्शन ऑफ दैट मेम्ब्रेन। ओके, लास्ट स्लाइड कौन सा? मिनरल? नो, ईआर विल नॉट कंप्लीटली कवर द न्यूक्लियस बट यस ऑलमोस्ट कवर्ड पूरा, यानी तीन या चार ऐसे एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होते हैं जो न्यूक्लियस से शुरुआत होती है। लास्ट स्लाइड कौन सा चाहिए? मिनरल? दिस वन? मिनरल? हो गया? पता नहीं किधर सो गई है। चलो एनीवे, ओके। नाउ द पेरीन्यूक्लियर स्पेस, पेरीन्यूक्लियर स्पेस इज अ स्पेस प्रेजेंट अराउंड द न्यूक्लियस। पेरी मीनिंग अराउंड, सो वेयर इट इज प्रेजेंट? सो इट इज प्रेजेंट एग्जैक्टली बिटवीन द आउटर मेम्ब्रेन एंड द इनर मेम्ब्रेन। दोनों मेम्ब्रेन के बीच में स्पेस रहेंगे। द स्पेस इज अबाउट 10 टू 70 नैनोमीटर्स, तो इसका थिकनेस इतना रहता है, यूजुअली अराउंड 20, एंड इट इज फिल्ड विद अ फ्लूइड सिमिलर टू दैट ऑफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। सो जो फ्लूइड एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में रहेगा वही फ्लूइड पेरी न्यूक्लियर स्पेस में भी आएगा। ओके, सिमिलर टाइप ऑफ फ्लूइड विल बी प्रेजेंट हियर इन द पेरी न्यूक्लियर स्पेस, सो दैट यू नो द फ्रिक्शन बिटवीन द टू मेम्ब्रेन्स कैन बी प्रिवेंटेड एंड इट मेंटेन्स द शेप एंड साइज ऑफ द न्यूक्लियस। सो दैट इज द इंपॉर्टेंस ऑफ द पेरी न्यूक्लियर स्पेस। तो ये भी एक इंफॉर्मेशन लिखो, दिस इज ऑल गोइंग टू बी इंपॉर्टेंट। स्पेस बिटवीन द टू मेम्ब्रेन्स, द साइज इज, थिकनेस इज अराउंड 10 टू 70 नैनोमीटर्स, यूजुअली 20 नैनोमीटर्स, एंड इट इज फिल्ड विद द fluid which is similar to the endoplasmic reticulum. Okay, done sir, I am having network issue, can you repeat sir? What? ये वाला perinuclear space ना, mineral, mineral तो गायब हो गई थी, कितना पूछा मैंने तुझे, mineral गायब हो गई। Anyway, अभी देखो perinuclear space है जो हम लोगों ने देखा, outer membrane और inner membrane के बीच में space होता है, so we call that as perinuclear space. This space will be filled with the fluid which is similar to that of endoplasmic reticulum. Iska size ranges from 10 to 70 nanometers, average is 20 nanometers. Usually it is 20 nanometers in the thickness. So space ka jo size rehta hai, thickness rehta hai, wo utna rahega. And it communicates with the endoplasmic reticulum. So naturally the fluid which is present in the endoplasmic reticulum, similar fluid will be present in the perinuclear space. Bas yehi bataya maine milal.
लाइट चली गई थी मिनल की. इट्स ओके मिनल, डन हो गया सबका. यस सर. यस ओके चलो. सो ये तो हो गया हमारा न्यूक्लियर एनवेलप. अच्छा इसमें ना और एक इंपॉर्टेंट पार्ट आता है, दैट इज न्यूक्लियर पोर. अ वेरी इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर. अभी अच्छी तरह से ध्यान रखना न्यूक्लियर पोर, एन्यूलाई, ये सब क्या होता है. लेट अस ट्राई एंड अंडरस्टैंड दिस बिकॉज वी नीड टू अंडरस्टैंड द स्ट्रक्चर ऑफ द न्यूक्लियर पोर प्रॉपरली. Okay, now nuclear pore, which was first observed by Kellan and Tomlin in 1950. तो ये दोनों ने पहली बार observe किया था in an amphibian's oocyte. Amphibian के oocyte में उन्होंने सबसे पहली बार nuclear pore को observe किया. They were seen randomly distributed on the nuclear membrane. मतलब कोई pattern नहीं है कि linear pattern रहेगा या फिर ऐसा कुछ. So they are all randomly distributed over the न्यूक्लियर मेम्ब्रेन. तो ऐसे इस तरीके से ये स्ट्रक्चर्स दिखे उनको. ठीक है. सो अनदर इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन, साइंटिस्ट का नाम केलान एंड टॉमलिन, ईयर आता है 1950. सो इन द ईयर 1950 इन एम्फीबियन ऊसाइट फॉर द फर्स्ट टाइम इट वाज ऑब्जर्व्ड बाय दीज टू साइंटिस्ट. ओके. सो नाउ इफ वी अंडरस्टैंड द अल्ट्रा स्ट्रक्चर ऑफ द न्यूक्लियर पोर, सो इट लुक्स समथिंग लाइक दिस. बास्केटबॉल का बास्केट कैसे रहता है ना, वैसे दिखता है ये. It actually appears like that. Now we are all going to study the entire structure of this nuclear pore. Let us understand ki iska structure kya hota hai. So at the margins of each pore, the inner and outer nuclear membrane are continuous. अगर आप देखोगे तो ये nuclear membrane का margin है, तो inner membrane है और ये outer membrane है. So it is continuous. Correct? तो अगर आप अच्छे से देखोगे, कैन यू सी हियर, यहाँ पे दिख रहा है, देखो ऐसे टर्न हो गया ये मेम्ब्रेन इधर ऐसे टर्न हो गया, है ना. मतलब इनर एंड आउटर मेम्ब्रेन इज गोइंग टू बी कंटिन्यूअस. तो ऐसा होता है कि न्यूक्लियर पोर का जो मार्जिन होता है वहां पे बोथ इनर एंड आउटर मेम्ब्रेन आर फ्यूज्ड. सो इट विल बी लाइक दिस. तो ये इनर मेम्ब्रेन है, ये ऐसे टर्न मारेगा और ये आउटर मेम्ब्रेन आएगा. यहां से ये इनर मेम्ब्रेन टर्न मार के ऐसे आउटर मेम्ब्रेन आएगा और इसके बीच में यहां पे रहेगा न्यूक्लियर पोर लाइक दिस. ठीक है. सो दिस इज हाउ इट इज सीन. राइट, समझ में आ रहा है ना सबको ये. सो दैट इज द टिपिकल कैरेक्टर ऑफ द न्यूक्लियर पोर और रादर द मेम्ब्रेन अराउंड द न्यूक्लियर पोर. Now, the nuclear pore from inside will have a structure known as annuli. Okay, and each annuli का मतलब आता है ring. And this annuli is basically made up of these small subunits. छोटे subunits होते हैं. So the nuclear pores are enclosed by an electron dense ring of cylinders called as the annuli. ठीक है. सो वन एन्युलस विल कंटेन अप्रोक्सिमेटली 8 सच स्मॉल सब यूनिट्स. तो छोटे छोटे सब यूनिट्स होते हैं एंड दे आर ऑल अरेंज्ड इन रेडियल सिमेट्री अराउंड द पेरिफेरी ऑफ द पोर. तो पोर के आजू बाजू में इस तरीके से ही अरेंज रहेगा. सो अगर ये पोर रहेगा तो सपोज अगर ये इस तरीके से पोर है तो इसका ये एन्युला है. सो आई होप यू आर एबल टू अंडरस्टैंड कि ये इमेजिन थोड़ा सा करना पड़ेगा आपको कि कैसा स्ट्रक्चर रहेगा. तो ये अगर ऐसा न्यूक्लियर पोर रहेगा तो उसके अंदर जैसा गोल रिंग रहेगा एंड दैट एंटायर रिंग इज नोन एज द एन्युला व्हिच इज मेड अप ऑफ अप्रोक्सिमेटली 8 सब यूनिट्स. तो 8 सब यूनिट से एक सिंगल एन्युला बनेगा. ठीक है. सो द न्यूक्लियर पोर प्लस द एन्युलस. ओके, न्यूक्लियर पोर प्लस द एन्युलस, ये दोनों मिलकर बनता है पोर कॉम्प्लेक्स. एन्युलस बन गया, उसके बीच में स्पेस है. सो ये स्पेस को नाम दिया है न्यूक्लियर पोर. ओके, सो द न्यूक्लियर पोर प्लस एन्युलस दोनों मिलकर बनता है न्यूक्लियर पोर कॉम्प्लेक्स. तो पूरा पोर कॉम्प्लेक्स बनेगा. ठीक है. आई होप एवरीवन इज गेटिंग दिस. स्ट्रक्चर समझ में आ रहा है ना. तो नेचुरली एन्युलस का काम क्या रहेगा, टू मेंटेन द शेप. तो उसको स्टेबिलिटी देगा, सपोर्ट प्रोवाइड करेगा, फ्रेमवर्क बनाएगा न्यूक्लियर पोर का. सो दैट इज हाउ इट इज हेल्पफुल. इसको भी लिख लो. कौन सा लास्ट लेटर चाहिए ऋतुजा? सर इसके पहले वाला. ये डन सर. गौरव ओवम डन. यस सर.
ओके ये लिख लो अभी, पहले ये पॉइंट लिख लो सब लोग. न्यूक्लियर पोर्स आर इनक्लोज बाय एन इलेक्ट्रॉन सर, और कितना है ये चैप्टर बाकी? क्यों क्या हो गया अथर्व, किधर जाना है? कि सेल होने के बाद पार्टी करनी है? बुक खत्म बुक खत्म होने आई सर, थोड़ा सा बाकी है, न्यूक्लियस ही बाकी है ना. अच्छा न्यूक्लियस के बाद थोड़ा सा है और, पता नहीं तेरे बुक में कितने पेजेस है लेकिन काफी सारा बाकी है. मुझे मेरे ख्याल से 5.25 भी बच जाएंगे आज ये करते करते. चलो हो गया डन, ये पॉइंट लिख लो. डन, इसके पहले का बताओ ना सर. अच्छा एनुला का ही, दिस वन. यस सर डन. चलो आगे बढ़ते हैं. सो दिस इज हाउ द न्यूक्लियर पोर कॉम्प्लेक्स विल बी सीन, और एनुला और द पोर कॉम्प्लेक्स. सो दिस पोर कॉम्प्लेक्स इज लाइक अ शटर ऑफ कैमरा. सो एनुला वर्क्स लाइक अ डायफ्राम. तो कैमरा का शटर कैसे ऐसे गोल घूमता है, फिर ओपन होता है, फिर वापस गोल घूमता है, ओपन होता है. तो इस तरीके से ये होता है, लाइक अ डायफ्राम ऑफ अ कैमरा. सो दैट इज हाउ इट विल ओपन एंड क्लोज. तो ये ओपन और क्लोज क्यों होता है? सो इट इज बेसिकली टू अलाउ सब्सटेंसेस टू एंटर इनसाइड द न्यूक्लियस एंड टू अलाउ सर्टन मटेरियल्स टू एग्जिट आउट फ्रॉम द न्यूक्लियस. सो द पोर कॉम्प्लेक्स वर्क्स फॉर selective permeability, मतलब it will allow certain substances to enter in and will allow certain substances to exit out. So nuclear pore complex will work like this cell membrane. तो cell membrane की तरह ये काम कर रहा है, ठीक है? So that is the work done by the nuclear membrane. Sir, annuli and pore complex are same. Annuli is a part of pore complex बेटा. ये जो ring दिख रहा है ना आपको पीछे के diagram में था, देखो ये जो ring दिख रहा है आपको गोल, तो उसमें से ग्रीन कलर दिख रहा है ना, दैट इज नोन एज दी एन्यूलाय. बराबर है? तो अगर सपोज ये ऐसा एन्यूलाय मैंने निकाला तो अंदर एक पोर बन गया ना, खड्डा हो गया, तो उसको बोलते हैं पोर. सो दिस इज न्यूक्लियर पोर और ये एन्यूलाय, और ये दोनों मिलकर बनता है पोर कॉम्प्लेक्स. ठीक है बुशरा? Okay, so it's going to work like a diaphragm and is useful for selective permeability. So it works for the selective permeability. Then other than that, we are going to have another important structure known as a central granule, jo exact center mein rahega, beech mein rahega. Okay, so this is known as a central granule, and central granule is present in the pore, and it is not, of course, not a consistent feature with all the nuclei of the cells, but yes, it is important. It is probably a ribonucleoprotein. It is considered as a ribonucleoprotein, and size of this granule varies in different physiological states. Jaisa condition rahega, jaisa aapka physiological state rahega, waisa iska size badalte jayega. It has a ribonucleoprotein. Okay, ribonucleoprotein meaning what? So basically it is ribosomal protein jo hote hai na, to uske liye kaam mein aata hai. क्योंकि न्यूक्लियस से कौन से स्ट्रक्चर्स बाहर आते हैं? तो न्यूक्लियस से बाहर आएगा आरएनए, दैट इज आरएनए स्टैंड्स फॉर राइबोन्यूक्लिक एसिड. ओके, तो वो उधर से बाहर आएगा. सो इट कम्स आउट फ्रॉम द सेंट्रल ग्रैन्यूल इटसेल्फ, एंड दिस आरएनए इज टेकन अप बाय और टेकन ओवर इनटू द राइबोसोम फॉर द प्रोटीन सिंथेसिस. तो इसके लिए दिस इज अनदर इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर, दैट्स नोन एज द सेंट्रल ग्रैन्यूल, जो एग्जैक्ट सेंटर में रहेगा, बीच में रहेगा न्यूक्लियर पोर के अंदर. ठीक है, तो ये हो गया हमारा सेंट्रल ग्रैन्यूल. एंड देन ऑफ कोर्स कम्स अ फाइब्रस लैमिना व्हिच इज द थर्ड लेयर. लास्ट स्लाइड दिखा ना, लास्ट स्लाइड दिखाना एक बार, लास्ट स्लाइड ये वाला. डन सर, बाकी के लोगों का हो गया? यस सर. आगे बढ़े,
यस सर चल नो सर आदित्य का बाकी है आदित्य लिख बेटा फटाफट गिटार बज रही है किसकी गिटार बज रही है डांसर डांसर ओके चलो नाउ द नेक्स्ट पार्ट हियर इज द फाइब्रस लैमिना विच इज ऑफकोर्स प्रेजेंट इन साइड सो न्यूक्लियर लैमिना इज वॉट वी कॉल इट एज सो इनर मेम्ब्रेन को लग के रहता है स्ट्रक्चर नोन एज फाइब्रस लैमिना इट वॉज डिस्कवर्ड बाय हैरिस एंड जेम्स इन 1952 एंड डिस्कवर्ड इन अमीबा प्रोटियस अमीबा प्रोटियस नाम का ऑर्गेनिज्म है तो उसके अंदर उन्होंने डिस्कवर किया तो ये बनता एक मिनट हाँ सो ये बनता कैसे है सो इट इज बेसिकली कंपोज ऑफ द एसिड प्रोटीन ओके सो इट इज बेसिकली प्रोटीनेशियस इसके लिए उसको फाइब्रस लैमिना बोला गया फाइब्रस कनेक्टिव टिश्यू से ये बनता है ऑफ कोर्स एब्सेंट इन द प्लांट सेल्स नॉट रिक्वायर्ड क्योंकि प्लांट सेल्स में ये स्ट्रक्चरल स्टेबिलिटी देता कौन है सेल को इट इज गिवन बाय द सेल वॉल इसके लिए इनर लैमिना की या फाइब्रस लैमिना की जरूरत होती नहीं है एनिमल सेल विल रिक्वायर दिस टू मेंटेन द स्ट्रक्चरल स्टेबिलिटी ऑफ द सेल मेम्ब्रेन और प्लाज्मा मेम्ब्रेन सो इट इज प्रेजेंट इन द एनिमल सेल्स एक्सेप्ट फॉर द स्पर्मेटोसाइट्स एंड ऊसाइट्स अच्छा अभी स्पर्मेटोसाइट्स और ऊसाइट्स में भी क्यों नहीं होता है बिकॉज स्पर्मेटोसाइट्स एंड ऊसाइट्स आर इवेंचुअली गोइंग टू फ्यूज विद ईच अदर उनका फर्टिलाइजेशन होने वाला है तो फाइब्रस लैमिना विल हिंडर दिस एंटायर मैकेनिज्म ठीक है सो मैकेनिकल यू कैन से इट कैन क्रिएट मैकेनिकल बैरियर फॉर द फ्यूजन ऑफ द स्पर्म विद द ओवम स्पर्मेटोसाइट एंड ओसाइट विल डेवलप इनटू स्पर्म एंड ओवम तो उनका साइज और शेप भी बदलते जाता है एंड दैट इज व्हाई दिस लैमिना इज गोइंग टू बी एसेंशियल बट नॉट प्रेजेंट इन द स्पर्मेटोसाइट एंड ओसाइट ठीक है सो ये एक इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर एक मिनट हाँ इसको लिख लो फटाफट सर यस न्यूक्लियर लैमिना एंड फाइब्रस लैमिना सेम है ना सेम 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 हाँ क्या क्वेश्चन है अभी पोर कॉम्प्लेक्स वर्क्स फॉर एक्चुअली मेरी स्लाइड है गई प्लीज टेल मी अच्छा ऋतुजा फॉर क्या था पोर कॉम्प्लेक्स
सर फाइब्रस कनेक्टिविटी किसके लिए लिखा आपने? ओके हो गया सबका? आर यू ऑल डन? सर फाइब्रस कनेक्टिव टिश्यू किसके लिए लिखा था? फाइब्रस कनेक्टिव टिश्यू इज फॉर दिस, यस सर। इसको हम लोग फाइब्रस लैमिना बोलते हैं ना, तो वो फाइब्रस लैमिना किसका बनता है? फाइब्रस कनेक्टिव टिश्यू का, विच इज अ टाइप ऑफ एसिड प्रोटीन, तो प्रोटीनेशियस ये, ठीक है? यस सर। चलो आगे बढ़ते हैं। Now this is about the nuclear envelope. Now what is the function? इसका काम क्या रहेगा? Nuclear envelope or also called as karyotheca. तो इसका काम क्या रहेगा? So it is basically responsible, of course, separates the nuclear material from the cytoplasm. Nuclear material मतलब क्या? Within the nucleus we are going to have the chromatin fibers and the chromosomes. So naturally they will be separated from the cytoplasm with the help of nuclear membrane. Second, it helps in forming the endoplasmic reticulum. As you can see that the endoplasmic reticulum is getting formed. Plus provides attachment to the endoplasmic reticulum and provides attachment to the chromatin fibers from inside. Chromatin fiber अंदर से अटैच रहते हैं टू द न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, बाहर से अटैच रहेगा एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, और बाकी न्यूक्लियर पोर्स होते हैं, सो न्यूक्लियर पोर्स विल हेल्प इन ट्रांसपोर्ट ऑफ मटेरियल इन एंड आउट ऑफ द न्यूक्लियस, सो दैट्स द वर्क डन बाय द न्यूक्लियर पोर, ठीक है? जैसे फॉर एग्जाम्पल कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन्स, फैट्स विल बी टेकन आउट, विल बी टेकन इन साइड, जो अंदर आएगा, या फिर राइबोसोमल यूनिट या फिर आरएनए विल बी टेकन आउट फ्रॉम द न्यूक्लियर पोर। जैसे मैंने बताया आरएनए का काम क्या होता है, आरएनए का काम होता है टू कैरी मैसेजेस फ्रॉम डीएनए विच इज प्रेजेंट इनसाइड द न्यूक्लियस। डीएनए कैनॉट कम आउट फ्रॉम द न्यूक्लियस, सो डीएनए का जो मैसेजेस रहते हैं दे आर कॉपीड बाय आरएनए एंड दिस आरएनए वी नाउ स्टार्ट्स कमिंग आउट फ्रॉम द न्यूक्लियस, तो न्यूक्लियस से बाहर आएगा, तो न्यूक्लियस से कहां से बाहर आएगा, सो इट विल कम आउट फ्रॉम द पोर्स। Okay, so this is how, these are all the important functions. So this is like to take in, it takes in the carbohydrates, proteins and fats and it helps in giving out structures like ribosomal subunits and RNA. So inko bahar nikalne ka ye kaam hai, theek hai? So that's the function of the nuclear envelope or karyotheca or the nuclear membrane. लिख लो इसको फटाफट। हो गया? नो सर। Finished? Yes, sir. Sanika ka ho gaya, Rajgure. Dan. RNA does not go in the... Nahin, RNA antar nahin jayega, beta. RNA banta hai nucleus ke antar na. To bahar hi aayega. Okay, Gaurav? Because RNA is synthesized inside the nucleus. Because it has the work to carry messages from DNA, na? इसके लिए आरएनए को हम लोग एमआरएनए भी बोलते हैं। जो लोग शायद जो लोग एसएससी में थे 10th में, उन लोगों को ये पता रहेगा थोड़े कुछ हद तक। फिनिश्ड, चलो आगे बढ़ते हैं। सो ये हो गया हमारा न्यूक्लियर एनवेलप। नाउ द नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पार्ट इज ऑफ कोर्स द न्यूक्लियोप्लाज्म एंड न्यूक्लियोलस। यू कैन सी हियर देयर इज वन मेम्ब्रेन बाउंड स्ट्रक्चर व्हिच इज प्रेजेंट हियर नोन एज द न्यूक्लियोलस। इट्स अ सॉरी नॉन मेम्ब्रेन बाउंड स्ट्रक्चर।
not membrane bound, but a non-membrane bound structure, a dark colored body present inside the nucleus known as the nucleolus. And the content, cytoplasmic content of the nucleus is known as nucleoplasm. तो ये दोनों पढ़ने हैं, तो हमारा न्यूक्लियस का एक, और उसके बाद ऑफ कोर्स क्रोमेटिन फाइबर्स पढ़ने पड़ेंगे हमको, फिर क्रोमोसोम्स पढ़ना पड़ेगा, तो ये सब आएगा. ठीक है, चलो हो गया. आदित्य डैन, चलो गुड, आदित्य का डैन हो गया, डैन. ओके, सो नाउ वी हैव न्यूक्लियोप्लाज्म. Now, nucleoplasm is what? Like a cytoplasm. So, cytoplasm or jelly-like substance present within the nucleus is known as the nucleoplasm. So, what are the properties? It is basically semi-solid, transparent and granular. Granular matlab iske andar bahut sare chote-chote protein granules rahenge. Theek hai? It is slightly acidophilic, known as the matrix or also called as the ground substance. Okay, and it is also known as the nuclear sap, jisko hum log nuclear sap bhi bolte hain, or naturally jo yahan pe heading mein diya hai, that is nucleoplasm. Theek hai, to ye hamesha semi solid matlab jelly like rahega, so it is basically jelly like, just like the way we have seen for cytoplasm, waisa hi rahega. It is transparent and granular. Granules are basically made up of the proteins. Theek hai, so it is made up of proteins, or also called as and this is a slightly acidophilic in nature, known as the matrix or ground substance. Okay, or also called as a nuclear sap, nucleoplasm or karyolymph. These are the names given to this. Sir, aap aaj hi start karenge new chapter? Haan, koshish to hai Pushra aaj chalu karne ki. Let's see, agar ye chapter khatam ho gaya jaldi to kar denge. उनकी ऑलरेडी 5-10 कम है. फिनिश्ड. भक्ति, व्हाट माइक्रोबॉडीज? सर आई एम फीलिंग वेल, सो आई वॉज जस्ट आस्किंग. ओके, ओमकार पहले खत्म कर, रो मत तू. अच्छा, द पॉइंट यू वांट टू मेंशन. ओके ओके, चलो हो गया ये लिख के. सो द स्ट्रक्चर्स विच आर प्रेजेंट विद इन द न्यूक्लियोप्लाज्म, क्या क्या रहेगा? एम्बेडेड विद इन इट, सो केमिकल कॉम्पोजिशन. तो इसके अंदर अभी ना इसमें बहुत सारी चीजें रहती है, जैसे फॉर एग्जाम्पल इट्स गोइंग टू हैव न्यूक्लिक एसिड्स which are essential for formation of RNA. Then it's going to have the enzymes, क्योंकि chemical reactions होगा जब RNA बनेगा तो उसके लिए लगेगा. Then it's going to have the proteins. It also going to have the minerals. So ये सारे contents रहेंगे इसके अंदर. So nucleic acids रहेंगे और rather nucleolus रहेगा इसके अंदर. Nucleolus के साथ this is nucleolus, huh? This is non-membrane bound structure, a dark colored body called as the nucleolus. Ek minute, huh? Okay, so nucleolus as important structure. Then we are going to have the chromatin threads, जो आपको यहाँ पे दिख रहा है, so these are all called as the chromatin threads. तो ये सारे आपको यहाँ पे दिखेंगे, ठीक है? So chromatin threads are what? Chromatin threads are nothing but the one which is going to form the chromosomes, and chromosomes are formed at the time of cell division. मतलब normal nucleus में without, if the cell is not dividing, तो living cell में आपको इस तरीके से chromosome मिलेगा in the form of thread. लेकिन अगर आपको क्रोमोसोम देखना है तो देन द सेल हैज टू अंडरगो सेल डिवीजन. ओके, सो दिस आर ऑल द टिपिकल कंटेंट्स ऑफ द न्यूक्लियोप्लाज्म. सो केमिकल कंपोजिशन में न्यूक्लिक एसिड्स रहेगा, प्रोटीन्स रहेगा, एंजाइम्स रहेगा, और कंटेंट्स में इट्स गोइंग टू हैव द न्यूक्लियोलस एंड क्रोमेटिन फाइबर्स. ओके, सो ऐसे इसका न्यूक्लियोप्लाज्म का ये कंटेंट्स. कौन सा लास्ट लाइन चाहिए आलोक? ये वाला, this one.
हो गया ओके. सो केमिकल कंपोजिशन में ये चार एलिमेंट्स, ठीक है, न्यूक्लिक एसिड्स, एंजाइम्स, प्रोटीन्स एंड मिनरल्स. कंपोजिशन कंटेंट्स में इट्स गोइंग टू हैव न्यूक्लियोलस जो यहां पे रहता है, दिस वन, तो ये बड़ा वाला न्यूक्लियोलस जो अभी लाल कलर का दिख रहा है, और उसके साथ रहेंगे क्रोमैटिन फाइबर्स. सो थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर्स नोन एज द क्रोमैटिन फाइबर, बंडल ऑफ थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर्स. ठीक है, डन. फिनिश्ड. अल्लू. यस सर. ओके, एज आई सेड न्यूक्लियोलस करके एक स्ट्रक्चर आता है, तो अभी न्यूक्लियोलस है क्या, हाउ डू यू डिस्क्राइब न्यूक्लियोलस. सो अगेन आई एम टेलिंग यू फॉर द थर्ड टाइम, इट्स अ स्ट्रक्चर. अच्छा, दिस वॉज फर्स्ट डिस्कवर्ड बाय फोंटाना नाम के साइंटिस्ट ने इसको डिस्कवर किया था. नंबर इज यूजुअली 1, 2 और 4. नॉर्मली इन एवरी सेल और न्यूक्लियस वी आर गोइंग टू हैव ओनली वन न्यूक्लियोलाय. फ्यू ऑफ द सेल्स विल हैव 2 or 4. Okay, so that is number, usually it's going to be 1. That is 2 in case of liver cells. Liver cells mein 2 aate hai. What is the size? It all depends on the kind of protein synthesis required in that particular cell. So indirectly we can say that nucleolus is responsible for the synthesis of proteins. Okay, so it's going to be large in case of secretory cells. When I say secretory cells, matlab kya? The cells which is going to produce the hormones. या फिर द सेल्स विच इज गोइंग टू प्रोड्यूस दी एंजाइम्स. तो इनको हम लोग क्या बोलते हैं, सिक्रिटरी सेल्स. तो हॉर्मोन्स भी प्रोटीन से बनते हैं, एंजाइम्स भी प्रोटीन से बनते हैं. सो दैट सेल विल हैव लार्ज साइज न्यूक्लियोलस. ठीक है, लाइक फॉर एग्जाम्पल ऊसाइट न्यूरोन इसमें मिलेगा आपको. स्मॉल साइज न्यूक्लियस इज सीन इन केस ऑफ ब्लास्टोमियर्स और मसल सेल्स और इवन स्पर्म्स, क्योंकि वहां पे प्रोटीन सिंथेसिस की इतनी ज्यादा जरूरत होती नहीं है. सो द साइज ऑफ द न्यूक्लियोलस इज स्मॉल इन केस ऑफ ब्लास्टोमियर. ब्लास्टोमियर्स आर व्हाट? ब्लास्टोमियर्स आर द इनिशियल फेजेस ऑफ सेल डेवलपमेंट. जायगोट बनता है ना, तो जायगोट बनने के बाद, सपोज ये जायगोट है, तो ये जायगोट का मल्टीप्लीकेशन होके ना एक ऐसा बॉल ऑफ सेल्स बनेगा, इसको हम लोग बोलते हैं ब्लास्टोसिस्ट. और उसका जो एक एक सेल होता है उसको बोला गया ब्लास्टोमियर. ओके, ठीक है. सो ब्लास्टुला का सिंगल सेल इज नोन एज द ब्लास्टोमियर. फाइन, सो दैट इज हाउ द न्यूक्लियोलस कैन बी अंडरस्टूड. इसको लिख लो. कौन सा लास्ट लेटर चाहिए ओमकार, इसके पहले वाला? हाँ, एक मिनट ना. दिस वन, ये ओमकार, डन. चलो ये हो गया लिख के. साइंटिस्ट का नाम है फोंटाना. हो गया. वन मिनट सर. या कंटिन्यू. डन सर. हो गया. चलो आगे बढ़े. ओके, नाउ अंडर अल्ट्रा माइक्रोस्कोप हाउ डू यू सी दिस स्ट्रक्चर. सॉरी, लाइट माइक्रोस्कोप में आपको स्ट्रक्चर कैसा मिलेगा? डेंस होमोजीनियस डार्क कलर्ड बॉडी. ओके, ऐसा एकदम डार्क कलर्ड बॉडी आपको दिखेगा. देन इट इज ऑफकोर्स स्फेरिकल इन शेप एंड एसिडोफिलिक. एसिडोफिलिक का मतलब होता है द वन विच कैन बी स्टेन्ड विद द एसिड स्टेन. ईओसिन स्टेन बोलते हैं उसको, उससे ये स्टेन होता है. एंड इट इज सीन विदाउट एनी मेम्ब्रेन. इसको मेम्ब्रेन होता नहीं है. सो दैट इज आई एम सेइंग नॉन मेम्ब्रेन बाउंड स्ट्रक्चर.
But if we see under ultra microscope, then contents can be seen in four different components, in the form of four different components. What are they? So, sabse pehla to rahega matrix, then it's going to have amorphous homogeneous substance. Fir uske baad aayega nuclear associated chromatin, and then of course the fibrils. Okay, aur uske sath aayenge granules. To ye sab milkar nucleolus banna chalu ho jayega. ठीक है, सो मैट्रिक्स रहेगा, एमोर्फस होमोजीनियस ग्रैन्यूल्स रहेंगे, एमोर्फस मतलब पाउडरी ग्रैन्यूल्स रहेंगे, फाइब्रिल्स रहेंगे, न्यूक्लियर एसोसिएटेड क्रोमैटिन्स रहेंगे एंड ग्रैन्यूल्स विल बी प्रेजेंट. ठीक है, सो इट कंसिस्ट ऑफ कंटीन्यूअस कॉइल्ड फिलामेंट एंड दैट फिलामेंट इज नोन एज न्यूक्लियोलेमा. इसके अंदर न्यूक्लियोलस के अंदर कंटीन्यूअस कॉइल्ड फिलामेंट रहेगा, ऐसा इस तरीके से हाइपर कॉइल्ड फिलामेंट रहेगा. So this entire continuous hypercoiled filament is known as the nucleolemma. So basically it's a non-membrane bound structure. Normal microscope se dekhoge to dark colored body dikhega. Ultra microscope mein you will find it, or electron microscope mein these are the structures which you will find. This is matrix. X niche gaya uska. Samajh mein aa raha hai na sabko ye? Ye sab yaad rakhna hai tum logon ko structures sare ke sare. लास्ट स्लाइड श्रावणी को चाहिए, लास्ट स्लाइड दिस वन. दिव्या, दिया, श्रावणी, वैष्णवी. सर न्यूक्लियोलस के अंदर के मेम्ब्रेन को न्यूक्लियोलेमा कहते हैं. मेम्ब्रेन है ही नहीं न्यूक्लियोलस को. हाँ मटेरियल, हाँ वो आगे है. Finished? No. So light microscope kya rehta? Simple microscope. का एक आईडियो मैंने हायर वर्जन ऐसा समझ लो, जस्ट बिटवीन इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप एंड सिंपल और कंपाउंड माइक्रोस्कोप ऐसा. चलो हो गया ना ये. सो दिस इज, दीज आर द कंटेंट्स, कंटेंट्स ऑफ द न्यूक्लियोलस. न्यूक्लियोलस के अंदर क्या रहता है? तो चार मेजर कंपोनेंट्स है. वन इज द मैट्रिक्स विच इज एमोर्फस एंड होमोजीनियस इन नेचर, देन न्यूक्लियर एसोसिएटेड क्रोमैटिन्स, देन फाइब्रिल्स, और उसके बाद आएंगे ग्रैन्यूल्स. ये जो मैट्रिक्स होता है ये होता है एमोर्फस एंड होमोजीनियस. होमोजीनियस मतलब कंसिस्टेंसी कंटिन्यूस रहेगी, एमोर्फस मतलब पाउडरी. ओके, फॉर्म में ये मैट्रिक्स रहेगा, न्यूक्लियर एसोसिएटेड क्रोमैटिन्स रहेंगे एंड फाइब्रिल्स रहेंगे, एंड इट ऑल्सो कंसिस्ट ऑफ अ कंटिन्यूस कॉइल्ड फिलामेंट जो यहाँ पे डायग्राम में मैंने निकाला, एंड दैट फिलामेंट इज नोन एज न्यूक्लियोलेमा. ठीक है सर, एम्ब्रियो के बाद में जायगोट बनता है ना? यस, एम्ब्रियो के बाद जायगोट नहीं बनता, जायगोट से के बाद एम्ब्रियो बनता है. पहले जायगोट रहेगा फिर एम्ब्रियो बनेगा. जायगोट इज अ सिंगल सेल स्ट्रक्चर ना, एम्ब्रियो इज अ मल्टी सेल्युलर ऑर्गेन स्ट्रक्चर. Finished? Yes, sir. चल ना, ये तो हो गया हमारा एक टिपिकल कॉन्टेंट ऑफ द न्यूक्लियोलस. अभी एज आई सेड नो, क्रोमैटिन मटेरियल जो आता है ना, तो क्रोमैटिन, अच्छा न्यूक्लियोलस का काम क्या रहेगा? न्यूक्लियोलस विल हैव अ मेजर फंक्शन ऑफ प्रोटीन सिंथेसिस. ठीक है, so it helps in protein synthesis, and that is why depending upon the amount of protein required in a particular cell, size uska kam ya zyada hote jata hai. Sanika is asking, sir break milne wala hai kya? Nahi, abhi to filhal maine kuch socha nahi iske bare mein. So protein synthesis is the function of the nucleolus. Now chromatin fibers ki jab hum log baat karte hain, to this chromatin fibers basically is going to form what? It's going to form the chromosome.
Okay, so let us understand what this chromatin fiber or chromatin material is. So it is nothing but a single thread-like structure. So what is the chromatin and what does it contain? तो अगर आप बाहर से देखोगे ना तो ऐसे नूडल की तरह दिखता है, ठीक है? ऐसे लगता है कि ऐसे बहुत सारे नूडल्स एक साथ एक बर्तन में रख दिए, यानी न्यूक्लियस के अंदर रख दिए. So they are in the form of a coiled and hypercoiled thread-like genetic material. ठीक है? And this thread-like genetic material is formed by the DNA, the RNA. So, iske andar DNA rahega. So, major component uska DNA rahega. Plus, it is also helpful for synthesis of RNA. Aur DNA kya banayega? To DNA banayega chromosomes. So, basically, jab ye chromatin fiber condense hona chalo ho jata hai, short hona chalo ho jata hai, so that time it's going to form the chromosomes. Okay? So the nuclear proteins like histones and non-histones are also a part of the chromatin material. ठीक है? अब ये histones और non-histones क्या होते हैं? Let us try and understand that. एक मिनट हाँ. Okay, थोड़ा इधर मैं निकालता हूँ histones and non-histones. जैसे अगर आप ये देखोगे ना thread-like structure, if I have to show you this, yeah, can you see this? ये जो आपको पर्पल कलर के स्ट्रक्चर्स दिख रहे हैं ना, दे आर नोन एज द हिस्टोन प्रोटीन्स. ओके, दे आर कॉल्ड एज व्हाट? दे आर कॉल्ड एज द हिस्टोन मॉलिक्यूल्स और हिस्टोन प्रोटीन्स, जो रहते हैं 8 इन नंबर, यानी 4 ये साइड में, 4 ऑपोजिट साइड में. ये जो रस्सी जैसा दिख रहा है ना आपको, दिस इज नथिंग बट द डीएनए. नाउ डीएनए इज वेरी सेंसिटिव स्ट्रक्चर, लाइक डीएनए लाइक दिस, इट्स अ वेरी सेंसिटिव स्ट्रक्चर. सो इट इज वेरी फ्रेजाइल एंड कैन इजिली ब्रेक. तो इसको सपोर्ट चाहिए ना, तो इसको सपोर्ट कौन दे रहा है? तो डीएनए व्हाट हैपेंस, यू नो, सपोज वी हैव दिस हिस्टोन प्रोटीन्स लाइक दिस 1 2 3 4, और पीछे की तरफ 4 5 6 7 8, और यहां पे समवेयर ऑन द वन साइड इट्स गोइंग टू हैव इट्स ओन नॉन हिस्टोन प्रोटीन, जो इस तरीके से रहेगा. तो ऐसा नॉन हिस्टोन प्रोटीन रहेगा, एंड अराउंड दिस हिस्टोन प्रोटीन्स The DNA starts forming or starts encircling. तो ये DNA क्या करेगा? ये histone molecules के ऊपर से ऐसे encircle करेगा 2.5 rounds, and then it will come out like this. ठीक है? So ये DNA है. So as you can see here, DNA is wound around the histone proteins because DNA is negatively charged and histone proteins are positively charged. So they attract each other. So histone molecules or histone proteins will help in providing support to the DNA so that the DNA will not break. So that is the work of the histone. So kya dikhta hai na, chromatin fibers will appear like the beads of string, motiyon ki mala aise dikhta hai. So it appears as if ke pura motiyon ki mala hai. So beads of string appearance aise usko describe kiya gaya hai, as you can see here. Yahan tak theek hai, samajh mein aa raha hai sabko? हेलो, यस सर. तो ये हिस्टोन प्रोटीन्स का काम रहेगा. ओके, सो जेनेटिक मटेरियल विल बी थ्रेड लाइक कॉइल्ड स्ट्रक्चर, कंटेन्स डीएनए एंड आरएनए, एंड वी आर गोइंग टू हैव हिस्टोन एंड नॉन हिस्टोन प्रोटीन, जो यहाँ पे दिख रहा है आपको अभी सिल्वर कलर का. सो दिस आर हिस्टोन एंड नॉन हिस्टोन प्रोटीन्स, उसको अटैच रहेंगे. So this helps in packing the chromatin material. Chromatin material को अच्छे से pack करके रखने में काम में आता है, so that you know these threads will not get disturbed, break नहीं होंगे. Okay, तो उसके लिए काम में आएगा. क्या चाहिए? Last slide. Yes, packed proteins. कौन सा last slide चाहिए? दिया. Sir, the histone proteins one. ये वाला. This one? No, sir. Before this, where you explained that. Yeah. Yes, sir. Done. Sir, done. Okay. Chalo. Now, chromatin material, chroma ka matlab aata hai color. Okay, so when stained with the fulgent stain attains the deep coloration. So, इसको एक proper color आता है, and that is why
क्रोमोसोम्स जो है ना आपको ऐसा पूरा कलरफुल दिखेगा, कैरियोटाइपिंग का शायद मैंने आपको दिखाया था, आई डोंट रिमेम्बर नाउ, तो पूरा ऐसा कलरफुल दिखता है, दिखाता हूं मैं बाद में आपको। सो द स्टेनिंग पैटर्न शोज टू डिफरेंट टाइप्स ऑफ क्रोमेटिन। कौन सा स्टेन है? फ्यूलजिन स्टेन, जिसकी वजह से डीप कलरेशन आता है, लेकिन उसमें भी लाइट एंड डार्क ऐसे दो अलग अलग आते हैं। सो डिपेंडिंग अपॉन द स्टेनिंग पैटर्न ऑफ द एंटायर क्रोमेटिन फाइबर, आप इमेजिन करो कि पूरा ऐसा नूडल्स है और ये नूडल्स को कलर है अलग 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 जगह पे, ओके, डिफरेंट कलर्स है। सो मेन दो कलर रहेंगे, डार्क एंड लाइट। सो इट इज डेफिनेटली डिवाइडेड टू टू डिफरेंट फॉर्म्स डिपेंडिंग अपॉन इट्स स्टेनिंग पैटर्न्स। व्हाट आर दे? तो सबसे पहला आता है, दैट्स कॉल्ड एज हेटरोक्रोमैटिन, एंड द सेकंड वन इज नोन एज यूक्रोमैटिन। सो क्रोमैटिन के भी कितने टाइप्स आ गए? टू टाइप्स, ऑन द बेसिस ऑफ वॉट? इट्स स्टेनिंग पैटर्न। इट इज स्टेन्ड विथ वॉट? फ्यूलजिन स्टेन, एंड गिव्स डीप कलरेशन। तो इससे दो टाइप आते हैं, कौन कौन से? हेटरोक्रोमैटिन एंड यूक्रोमैटिन। नाउ व्हाट आर दीज, और ये कैसे काम में आता है, तो इसका क्या इंपॉर्टेंस होता है हेटरोक्रोमैटिन और यूक्रोमैटिन का? सो दिस इज हाउ इट लुक्स लाइक। तो अगर आप देखोगे तो यहां पे ना, दिस इज यूक्रोमैटिन, ओके, एंड यूक्रोमैटिन इज स्लाइटली, यू नो, इसका डिसकलरेशन या कलरेशन देखोगे ना तो इट इज डार्कली स्टेन्ड। तो ये जो डार्क ब्लैक कलर के स्पॉट्स आपको बीच बीच में दिख रहा है, ये छोड़ के, हाँ, ये क्या है, इसको छोड़ देने का, ये क्या है? न्यूक्लियोलस, इसको भूल जाओ। कैन यू सी, यहाँ पे कुछ जगह पे एकदम डार्क है, कुछ जगह पे एकदम लाइट है। तो जो भी डार्क स्टेन स्ट्रक्चर दिखेगा दैट इज हेटरोक्रोमैटिन, और जो लाइट कलर का स्टेन दिखेगा दैट इज यूक्रोमैटिन, ठीक है। नाउ व्हाई इट इज डार्क, डार्कली स्टेन्ड? बिकॉज इट इज मोस्ट कंडेंस्ड रीजन। कंडेंस्ड मतलब शॉर्टन, यानी इसके अंदर बहुत ज्यादा हाइपर कॉइलिंग है। इट बिकम्स यूक्रोमैटिन बिकॉज इट्स अ डिफ्यूज्ड रीजन, मतलब कंडेंसेशन कम है और थ्रेड ऑफ डीएनए इज मोर। तो डीएनए के थ्रेड्स देखते हैं, इसके लिए उसका स्टेनिंग लाइट होता है, ठीक है। हेटरोक्रोमैटिन बेसिकली विल हैव स्मॉल अमाउंट ऑफ डीएनए एंड लार्ज अमाउंट ऑफ आरएनए। तो इसमें आरएनए ज्यादा रहेगा और डीएनए कम रहेगा। तो क्वेश्चन आता है ना कि आरएनए सिंथेसिस कहां से होता है? सो आरएनए सिंथेसिस विद इन द न्यूक्लियस टेक्स प्लेस फ्रॉम द हेटरोक्रोमैटिन, वेर एज यूक्रोमैटिन इज लाइट इन कलर एंड डिफ्यूज्ड, सीन एज डिफ्यूज्ड रीजन बिकॉज इट कंटेन्स लार्ज अमाउंट ऑफ डीएनए। तो इसके अंदर डीएनए सबसे ज्यादा होता है, ठीक है। सो दिस इज हाउ इट इज सीन। एंड हेटरोक्रोमैटिन मेटाबॉलिकली एंड जेनेटिकली इनर्ट, मतलब बिकॉज इट हैज वेरी स्मॉल अमाउंट ऑफ डीएनए एंड मोर ऑफ आरएनए, तो मेटाबॉलिकली एंड जेनेटिकली, मतलब जेनेटिक इंपॉर्टेंस भी इसका नहीं है क्योंकि डीएनए एकदम छोटा है और जो भी आरएनए है तो वो तो सिर्फ मैसेज कैरी करने का काम कर रहा है, मतलब केमिकल रिएक्शंस में भी ये पार्ट काम में नहीं आएगा। So which is the one which controls all the activities? So it is the euchromatin. That is why it is genetically active. ठीक है, मतलब क्रोमैटिन फाइबर, अगर ये न्यूक्लियस है तो ये न्यूक्लियस के अंदर ऐसे क्रोमैटिन फाइबर है, तो न्यूक्रोमैटिन फाइबर भी इस तरीके से रहेगा, ठीक है। तो कुछ जगह पे आपको डार्क दिखेगा, कुछ जगह पे आपको सिर्फ थ्रेड्स दिखेंगे। तो जो डार्क पैचेस दिख रहे हैं ना, those dark patches are nothing but the heterochromatin, और जो ये light color के patches दिख रहे that is euchromatin। समझ में आ रहा है सबको ये? Yes or no? कुछ confusion, कुछ doubts? Hello? Anybody home? Yes sir। चलो, समझ रहा है ना मैं क्या बोल रहा हूँ? किसको last light चाहिए? सफरा, सफरा को चाहिए लास्ट स्लाइड। सफरा कौन सा लास्ट स्लाइड? दिस वन, वो क्या सफरा? डन सफरा, चलिए फटाफट डिफरेंस लिख लो, हेटरोक्रोमैटिन और यूक्रोमैटिन का डिफरेंस फास्ट।
सर। अरे बाप रे, किसका डॉग है? डांसर। चलो ओके, तो ये हमारा हेटरोक्रोमैटिन एंड यूक्रोमैटिन। तो ऐसे इस तरीके से क्रोमैटिन मटेरियल का कॉन्सेप्ट हो गया। नाउ क्रोमैटिन मटेरियल विल बी मेड अप ऑफ स्मॉल रिपीटिंग यूनिट्स। उसके कुछ ऐसे रिपीटिंग यूनिट्स होते हैं एंड दिस रिपीटिंग यूनिट्स आर नोन एज द न्यूक्लियोसोम। ओके, सो दैट्स कॉल्ड एज द न्यूक्लियोसोम। अभी न्यूक्लियोसोम क्या होता है? अभी ये ना जैसे फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे ये डीएनए है विच इज वाउंड अराउंड हिस्टोन प्रोटीन्स, है ना, सेंट्रल हिस्टोन प्रोटीन्स एंड दीज आर द स्पेसर हिस्टोन। तो ये सब मिलकर ये जो एक यूनिट बना है दिस वन, दिस इज नोन एज न्यूक्लियोसोम। सो न्यूक्लियोसोम इज मेड अप ऑफ व्हाट? न्यूक्लियोसोम इज मेड अप ऑफ डीएनए प्लस हिस्टोन प्रोटीन्स। तो ये दोनों मिलकर बनता है आपका न्यूक्लियोसोम, ठीक है। और इसकी वजह से क्या होता है? इट हेल्प्स टू कंडेंस द जेनेटिक मटेरियल ड्यूरिंग सेल डिवीजन टू फॉर्म डिस्टिंक्ट स्ट्रक्चर्स नोन एज द क्रोमोसोम्स। तो ये इस तरीके से क्रोमोसोम्स बनेगा। कैन यू सी दिस? तो आप देखोगे तो ये न्यूक्लियोसोम्स है और ये इतने ज्यादा कंडेंस हो गए कि इवेंचुअली दे हैव फॉर्म दिस स्ट्रक्चर जो पर्पल कलर का आपको दिख रहा है डायग्राम में, दैट्स कॉल्ड एज द क्रोमोसोम। तो क्रोमोसोम को मैं अगर जोर से खींचता हूं तो मुझे क्या मिलेगा? मुझे मिलेगा डेंस जेनेटिक मटेरियल इन द फॉर्म ऑफ न्यूक्लियोसोम। थोड़ा और खींचूंगा तो मुझे न्यूक्लियोसोम क्लियरली दिखाई देगा, और खींचूंगा तो मुझे क्या दिखेगा? डीएनए। गेट इन दिस? सो वी हैव डीएनए, डीएनएस आर वाउंड अराउंड हिस्टोन मॉलिक्यूल्स, हिस्टोन मॉलिक्यूल्स और डीएनए मिलकर बनता है न्यूक्लियोसोम, और न्यूक्लियोसोम एक दूसरे के साथ और नजदीक आके पूरा एक डेंस स्ट्रक्चर बना देंगे नोन एज द क्रोमोसोम्स। तो मतलब धीरे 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 क्रोमैटिन फाइबर से कंडेंस होना, छोटा होना चालू हो जाते हैं। मेटाफेज क्रोमोसोम्स आदित्य आर द क्रोमोसोम्स फाउंड इन द मेटाफेज ऑफ द सेल डिवीजन। ये आगे आएगा, सेल डिवीजन के चैप्टर में आएगा। सेल डिवीजन का एक फेज है उसको बोलते हैं मेटाफेज। तो उसमें जो क्रोमोसोम दिखता है वो ये है, ठीक है। आई होप एवरीवन इज गेटिंग दिस, ठीक है। इसके डिटेल्स अभी इमीडिएटली पढ़ेंगे तो थोड़ा टाइम जाएगा, बट यू कैन सी हियर डीएनए, डीएनए इज वाउंड अराउंड हिस्टोन मॉलिक्यूल्स टू फॉर्म न्यूक्लियोसोम, न्यूक्लियोसोम विल फर्दर कंडेंस टू फॉर्म द क्रोमैटिन फाइबर्स, एंड क्रोमैटिन फाइबर्स विल फर्दर कंडेंस टू फॉर्म द क्रोमोसोम। इस तरीके से ये स्ट्रक्चर बनेगा विद द हेल्प ऑफ क्रोमैटिन मटेरियल। सो बेसिकली क्रोमैटिन मटेरियल इज रिस्पॉन्सिबल फॉर फॉर्मेशन ऑफ क्रोमोसोम्स। क्रोमोसोम्स कब बनेगा? क्रोमोसोम्स विल बी फॉर्म ओनली एट द टाइम ऑफ सेल डिवीजन। क्रोमा का मतलब आता है कलर, सोमा का मतलब आता है बॉडी, सो इट्स अ कलर्ड बॉडी, ठीक है। फर्स्ट इट वॉज फॉर द फर्स्ट टाइम सीन बाय हॉफमेस्टर इन 1848। ओके, 1848 में इन्होंने पहली बार इसको देखा था। लास्ट स्लाइड आदित्य ले ले। चलो, सो कलर्ड बॉडी, सो बेसिकली फॉर द फर्स्ट टाइम दिस ऑब्जर्व बाय हॉफमेस्टर इन 1848। तो क्रोमोसोम को दिखे थे एंड फर्स्ट इट वॉज नेम फॉर द first time by Walder in 1880। उन्होंने पहली बार इसका नाम दिया था, ओके, कलर पहली बार देखा और नाम दिया इसने Walder में। 1848 में देखा गया, 1888 में नाम दिया गया। Am I audible? Hello? Anybody? Now I am ना, मेरे को आया था मैसेज कि your internet कनेक्शन इज अनस्टेबल, बार बार आता है ये मैसेज अनस्टेबल। चलो आगे बढ़े। सानिका वालिम्बे ने हाथ उठाया है ऊपर, क्यों ये उनको पूछा जाएगा? सानिका क्या प्रॉब्लम? सर, कुछ नहीं बोलना।
Sir, we learned in class 10 that chromosomes are found, they are formed only during the time of cell division. So when the cell is not dividing, how is it present? Like, it is present only as chromatin? Yes, it is present only in the form of chromatin fibers. Okay. तो मतलब अगर तुझे सेल डिवीजन के टाइम पे इसको देखना है ना, तो हाउ द कैरियोटाइपिंग इज डन. तो सपोज अगर ये सेल है, ये सेल में न्यूक्लियस है, इसके क्रोमोसोम्स का स्टडी मुझे करना है, तो विद द हेल्प ऑफ एंजाइम्स वी मेक दिस सेल अंडरगो डिवीजन इन द लैब. और एक पर्टिकुलर फेज में, मेटाफेज नाम का एक फेज आता है या फिर एनाफेज नाम का एक फेज आता है, तो वो फेज में ये सेल डिवीजन को हम लोग अरेस्ट कर देते, बंद कर देते विद द हेल्प ऑफ एंजाइम. तो मतलब वो सेल डिवीजन ब्लॉक हो जाता है, गेट इन दिस. और वो ब्लॉक होने के बाद फिर वो सेल को स्टेन करके स्टडी करो क्रोमोसोम्स का, दैट्स कॉल्ड एज कैरियोटाइपिंग. ओके, हाँ चलो. सो क्रोमोसोम्स का ये बेसिक अंडरस्टैंडिंग. सर कितना बाकी? अरे रुक ना, 520 हो गया तो होने देना, क्या फर्क पड़ता है. नुपुर रुक, खत्म करना है अपने को ये. सो एज आई सेड, क्रोमोसोम्स आर सीन ओनली ड्यूरिंग सेल डिवीजन. ओके, मेटाफेज में आपको क्लियरली दिखेगा, एंड ऑफ कोर्स इन एनाफेज, ये जो दिख रहा है ना आपको एनाफेज दिख रहा है देखो यहाँ पे, तो उसमें भी आपको क्रोमोसोम्स क्लियरली दिखेंगे. सीन ओनली इन यूकैरियोटिक सेल एंड एब्सेंट इन प्रोकैरियोटिक सेल, क्योंकि प्रोकैरियोटिक सेल में सिंगल डीएनए होता है, बराबर है. सो इट इज नॉट फाउंड इन द प्रोकैरियोटिक सेल्स, तो उसमें आपको क्रोमोसोम नहीं मिलेगा बिकॉज दे हैव न्यूक्लियोइड प्रेजेंट. ओके, एंड न्यूक्लियोइड इज नथिंग बट जस्ट द क्रोमेटिन फाइबर्स इसके लिए. Fine. So this is the basic idea about what the chromosomes are. So what are the functions of chromosome? Last slide. Last slide. Yeah. Bio, sir. Okay. आगे बढ़े. यस सर. दैट वॉज माइटोसिस. उमेश इज आस्किंग. यस यस, माइटोसिस ही है बेटा वो. ओके चलो, फंक्शन क्या है एनलिस्ट कर लेते हैं. सबको पता है क्रोमोसोम्स बनते किससे है? डीएनए से. डीएनए के ऊपर क्या होता है? जीन. सो बेसिकली इट इज कैरिंग व्हाट? जेनेटिक मटेरियल. सो कैन आई से दैट इट इज कंट्रोलिंग ऑल द एक्टिविटीज ऑफ द सेल? यस. सो लेट अस सी. सो इट ट्रांसफर्स द हेरिडिटरी इंफॉर्मेशन. सो इट एक्ट्स एज एन इंपॉर्टेंट मॉलिक्यूल फॉर हेरिडिटी. पासेस इंफॉर्मेशन फ्रॉम वन जनरेशन टू अनदर. प्लेज एन इंपॉर्टेंट रोल इन वेरिएशन, म्यूटेशन एंड एवोल्यूशन ऑफ द स्पीशीज. तो ये आप लोगों ने सबने 10th स्टैंडर्ड में त्वाड़ा त्वाड़ा पढ़ा हुआ है, ठीक है. सो प्लेज एन इंपॉर्टेंट रोल इन वेरिएशन, म्यूटेशन एज वेल एज एवोल्यूशन. एंड इट इज कॉन्स्टेंटली रेप्लीकेटिंग इट सेल्फ. सो इट इज कंसिडर्ड एज द सेल्फ रेप्लीकेटिंग. लेकिन ये फंक्शन हो नहीं सकता है, लेकिन ठीक है. नंबर फॉर क्रोमोसोम्स फॉर अ पर्टिकुलर स्पीशीज विल ऑलवेज रिमेन कॉन्स्टेंट. जैसे ह्यूमन बींग्स में नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स कितना है? 46, बराबर. अगर आप जैसे टाइगर या फिर कैट का अगर आप देखते हो तो दे हैव 38 क्रोमोसोम्स, है ना. सो हर एक एनिमल का अपना नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स इज फिक्स्ड, सो इट विल नेवर चेंज. एंड क्रोमोसोम्स आर ऑलवेज प्रेजेंट इन पेयर. ये पेयर ऑफ क्रोमोसोम्स ही होते हैं. देयरफॉर हैव ग्रेटर इंपॉर्टेंस इन द फाइलोजेनी एंड टैक्सोनॉमी, ठीक है. फाइलोजेनी इज लाइक यू नो एवोल्यूशनरी रिलेशनशिप, तो उसमें इसका इंपॉर्टेंस बहुत ज्यादा है. सो दीज आर ऑल द फंक्शंस. सो प्राइमरी मोस्ट इंपॉर्टेंट फंक्शन इज दिस वन एंड दिस वन. सेल्फ रेप्लिकेटिंग ठीक है, ये इसका फंक्शन हम लोग बोल सकते हैं, लेकिन ओके है, नॉट सो गुड. लेकिन ये नहीं लिखा तो भी चलता है, ठीक है. एंड नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स विल ऑलवेज रिमेन कॉन्स्टेंट. इट इज लेस लाइकली टू चेंज इन अ गिवन स्पीशीज. फाइन. म्यूटेशन उमेश इज सडन चेंज इन द फ्रीक्वेंसीज ऑफ द जीन, जिसकी वजह से एबनॉर्मेलिटीज हो सकते हैं. सो दैट्स कॉल्ड एज द म्यूटेशन. ओके उमेश,
No, sir. No? No, cancer is not caused by mutation. म्यूटेशन नहीं बोल सकते उसको कैंसर को, नहीं तो वैसे हर एक बीमारी का होगा. बट यस, कैंसर के लिए ना बेसिकली एवरी सेल हैज कैंसर प्रोड्यूसिंग जीन्स कॉल्ड एज द ऑन्कोजीन्स. उसको हम लोग बोलते हैं ऑन्कोजीन्स. हमारे हर एक सेल के अंदर ऑन्कोजीन्स होते हैं, ONCO, ऑन्कोजीन्स विच आर 108 एंड दे आर सप्रेस्ड विद द हेल्प ऑफ अ टाइप ऑफ जीन नोन एज एंटी ऑन्कोजीन which are also 108. अभी इसमें से कोई एक एंटी ऑन्कोजिन अगर इनएक्टिव हो गया तो उसके अगेंस्ट वाला ऑन्कोजिन एक्टिव हो जाता है, ऐसा है. ठीक है, तो वो कॉन्सेप्ट अलग है. सो यू कैन नॉट कॉल दिस एज म्यूटेशन. हाँ, लेकिन जिन जीन्स के फ्रीक्वेंसीज में बदल चेंज हो जाता है तो जेनेटिक डिसीजेज होते हैं, जेनेटिक एबनॉर्मलिटीज, क्रोमोसोमल एबनॉर्मलिटीज, दे आर बेसिकली बिकॉज ऑफ दिस. ओके, चलो गुड. क्रोमोसोम 23 फ्रॉम मेल एंड 23 फ्रॉम फीमेल. यस करेक्ट. एम आई ऑडिबल? हेलो, एम आई ऑडिबल? हाँ, सिकल सेल एनीमिया. वेरी गुड दीपिका. सिकल सेल एनीमिया इज बेसिकली म्यूटेशन. ठीक है, फंक्शंस ऑफ द न्यूक्लियस, जितना भी फंक्शंस हमने अभी तक पढ़ा है वही सारा फंक्शन आएगा न्यूक्लियस का. सबसे पहला कंट्रोलिंग सेंटर ऑफ द सेल, सेकंड सिंथेसिस ऑफ डीएनए, आरएनए एंड राइबोसोम्स, थर्ड इंपॉर्टेंट फॉर प्रोटीन सिंथेसिस क्योंकि न्यूक्लियोलस है इसके अंदर. नेक्स्ट स्टोर्स जेनेटिक इन्फॉर्मेशन फॉर ग्रोथ एंड डेवलपमेंट क्योंकि न्यूक्लियस के अंदर क्रोमेटिन फाइबर्स होते हैं. एंड पासेस जेनेटिक इन्फॉर्मेशन फ्रॉम वन जनरेशन टू अनदर, मतलब हेरिडिटी. सिंपल, तो जितने भी फंक्शंस अभी हद तक हम लोगों ने देखे, ये सारे फंक्शंस किसके हैं? ये सारे फंक्शंस है न्यूक्लियस के. एम आई क्लियर? तो बस ये न्यूक्लियस के फंक्शंस है एंड दिस विल कंप्लीट योर चैप्टर. फाइनली आपका चैप्टर खत्म हो गया, खत्म हो गया, खत्म. हो गया सबका लिख के? हो गया? नो सर. अच्छा, अभी आप लोगों को क्या करना है, अभी ये मीटिंग में बंद करने वाला हूं और इमीडिएटली विद इन 2 मिनट्स यानी इमीडिएटली मैं वापस इसे चालू करूंगा. आपको सेम लिंक से वापस मीटिंग में एंटर होना है. ठीक है, फिर से इंस्ट्रक्शन सुनो. आई एम गोइंग टू स्टॉप दिस मीटिंग एंड आई एम गोइंग टू रीस्टार्ट द न्यू मीटिंग. द लिंक इज द सेम जो आपको कल आया, सुबह आया, जो लिंक, जिस लिंक से अब भी आप मीटिंग में हो उसी लिंक को क्लिक करके वापस आ जाना. ठीक है, समझा गया सबको? सब शेमड़े लोग समझा सबको? गुड. इमीडिएटली सानिका, ओके, इमीडिएटली आने का, इमीडिएटली. चलो, शैल वी एंड दिस? कोई बात ही नहीं करता है. सेम लिंक से अंदर आ जाओ, सब लोग सेम लिंक से अंदर आएंगे.